गाइस ये समुद्र गदरा कितना भयंकर है, देख सकते हैं आप यहाँ पे, देखिए गाइस। यहाँ बहुत ही भयंकर गदरा आ गया आज ही हुई बारिश, और आज ही भयंकर गदरा देखिए गाइस। दोस्तों अगर आपके वहाँ भी ऐसी गदरा आता तो बताना मुझे जरूर है, देखिए गाइस। बड़ी मुश्किल से आपके लिए वीडियो बनाओ, लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना मेरे चैनल को। गदरा दोस्तों ये देखिए कितना भयानक तरीके से जा रहा है गदरा नीचे को। वहाँ पे देखिए, वहाँ पे, यहाँ पे देखिए गाइस, देखिए। कितने भयानक तरीके से। बहुत ही भयानक बाढ़ आ रखी है गाइस, ये देखिए। आपको ये बाढ़ हमने आज तक भी देखी हुई है गाइस। ऊपर चलिए और आगे चले ब्लॉग में देखिए गाइस। इतना भयानक मौसम बन गया यहाँ पर, आज ही बारिश है, आज ही गदरा आ गया, देखिए। वहाँ पर देखिए, वहाँ पर आ रहा है गदरे को लौटाने के लिए, बहुत भयंकर बाढ़ आ गई है, देखिए। ये बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, ये देखिए गाइस। वो देखिए नीचे को, देखिए कितना भयानक हो गया है। अभी बारिश अभी भी किधर आ गया ये। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे लोग आ रखे हैं यहाँ पे, इनके खेतों में और घर में पानी घुस रहा है। ये गदरा कितना भयानक है कि अगर ये आने में आ गया तो पूरा गाँव को भगा के ले जाएगा, देखिए गाइस। तो दोस्तों ये देखिए मेरे चैनल में आगे बने रहे, आपको दिखाएंगे और भी जबरदस्त सीन। ये देखिए कैसे लोग अपने बचाव के लिए यहाँ पर गदरे में पत्थर डाल रहे हैं। बहुत सारे लोग आ रखे हैं यहाँ पे। नीचे को देखिए, वहाँ क्या कहते हैं, फील्ड में सारा पानी पानी हो गया। ये जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे को देखिए, पूरा गदरे में सारे कैसा पानी जा रहा है, ये देखिए। ऐसे में डर लगती है कहीं घर न चले जाए। यहाँ पे लोग को छप्पर है, वहाँ पे छप्पर भी हो जाएंगे। सरकार को करना चाहिए हमारे ये उसके लिए, गांव के लिए। पानी का स्तर बढ़ते जा रहा है भाई। 4 गाड़ियाँ और कमांडो की मंगाओ यहाँ फटाफट, नहीं तो गांव का स्थिति खराब हो जाएगी। देखिए लोग कैसे बोल रहे हैं, 4 का वो गाड़ियाँ और भेजो। को देखो बहुत भयानक आ रखा है, बहुत भयानक गदरा आ रखा है। नीचे से और भीड़ जनता बढ़ते हुए और देखते हैं वहाँ पाइपलाइन भी उड़ गई। वहाँ से देखिए इतना भयानक गदरा आ गई, पाइपलाइन भी उड़ गई और यहाँ लोगों को पानी नसीब में गदरा आ रहा है। क्या करें हम? यहाँ पर देखा जाए तो नेपाली भी आ रखे हैं। यहाँ पर नेपाली लड़कियाँ भी बहुत आए हमारे सहयोग के लिए हैं, उनके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद।
देख सकते हैं आप मेरे चैनल पर आपको ऐसी पहाड़ी वीडियो भी देखने को मिलेगा। गदरा नाले बरसात के दिनों में आपको आज ज़्यादा खबर मिलेंगी। अभी या अभी कुछ लगातार 4-5 घंटे से बारिश हो रही है और यहाँ पे इतना बड़े गदरा आ गया। ये देखिए यहाँ पे लोग हो हर के बहुत। अब क्या किया जाए दोस्तों, आप देख ही रहे होंगे। मैं और आगे जाता हूँ, आपको और दिखाता हूँ क्या होता है क्या नहीं होता करके। ये देखिए सारा बारिश कम से कम 3 बजे से हो रही थी शुरू और यहाँ पर 6 बज गए 7 बज गए और क्या कहते हैं इतना बड़ा गदरा आ गया। ये देखिए एक गदरा लोगों के फसल को नुकसान करता है। देखिए सब छाता आता लेके हमने जान में खेल के अपने वो फसल को बचा रहे हैं, क्योंकि 20,000 कुंटल का अदरक हो रखा है। सर अदरक वो खराब हो जाएगा फिर क्या होगा, कुछ करना चाहिए आपको। क्या करो मैं जो हमारे कैमरामैन हैं, मैं इनकी तस्वीर दिखाऊंगा आपको। यहीं पर हैं ये, जैसा कि आप देखते हैं यहाँ पे बहुत पानी का स्तर बहुत बढ़ चुका है। यहाँ पर कितने जानवर की यहाँ पर जान जा चुकी है, कम से कम 100 से ज़्यादा यहाँ पर मेढक मर चुके हैं। और जो घुरड़ काकड़ है उनकी तो कोई संख्या ही नहीं है। खेतों में वहाँ रेते में सारे बंद हो चुके हैं। और कैमरामैन के बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने क्या कहते हैं यूट्यूब चैनल तक इसको भेजने की कृपा करी। हमारे सहयोगी हैं ये। जैसे को आपने बताया, आपको बताया भी उन्होंने, क्या कहते हैं यहाँ का मैं बहुत बड़ा कैमरामैन हूँ और मुझे सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। ये देखिए यहाँ पर कैसे कैसे लोग अपने गाय भैंसों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ये गदरा उनको कोई नुकसान ना पहुंचाए। वहाँ देखिएगा इस, वहाँ दिखाता हूँ फील्ड में, दिखाता है फील्ड में, वहाँ देखिएगा इस, वहाँ देखिए दोस्तों, वहाँ देखिए, वहाँ बहुत ही भयंकर ये गदरा सारे वहीं गए और वहाँ क्या कहते हैं वहाँ सारा वो टैंकर वो भर गया, सारे खेतों में पानी भर गया। ये देखिएगा, ये देखिए यहाँ पर लोग कैसे अपने वो खेतों को और वो क्या कहते हैं गोड़ भैंस बकार हकान को बचाने के लिए आ गए। ये देखिए जैसे कि आप देखते हैं वहाँ पे, ये देखिए बहुत ही बड़ा रिस्क उठा रहे हैं। सरकार का निवेदन है कि यहाँ पर वो बना जाए, डैम बना जाए, क्या कहते हैं यहाँ पर अगर ऐसी और बारिश होती है तो यहाँ बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। जैसे कि आप ध्यान देंगे यहाँ पे मैं आपको और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए कुत्ता भी आ रखा है, कुत्ता, और यहाँ पर और तेज़ी से बढ़ता हुआ गदरा यहाँ पे देखिए बारिश का वो तूफान भी और ज़्यादा भयानक आते हुए यहाँ पे देख सकते हैं आप। मेरा गला बैठ गया हमें बोलते बोलते, क्या कहते हैं आप पूछ रहे हैं क्यों जरूर तो कोई बात नहीं है। जैसे आप देखते हैं वहाँ पे देखिए कर्मचारी कैसे काम कर रहे हैं और ये सब अपने गाय भैंसों के लिए कर रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आपको ऐसी वीडियो देखने को मिलेंगे बहुत ज़्यादा। देख सकते हैं कैसे लगे हैं महिला।
और यहाँ इसका बहाव और तेज़ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा होगा आपको, इसका बहाव और तेज़ हो गया है। ये देखिए सरकार को कुछ करना चाहिए। मेरा आपसे यही निवेदन है कि यहाँ पे कुछ बनाया जाए। ये देखिए आधा इन्होंने लौटा दिया, उधर को पलटा दिया, मतलब जिसके आप देते आधे इन्होंने लौटा दिया। तो दोस्तों आधे और उनको बता दें, आप दिखा देंगे, आपको वगैरह दिखा दें कि ये हैं भाई लोग हमारे सब, ये काम पर लगे सब है ना। आधे रुको आया था, आधे रुको आया था, इसने पलटा दिया यहाँ से। आप दिखाते हैं आपको देखो, दिखाते हैं गजरा कैसे होता है। ये देखिए दोस्तों ये देखिए आपको दिखाने के लिए हम गजरा कितना आ रखा है आगे, जहाँ से आ रखा है रोड से आ रखा है। देखिए आपको दिखाते हैं रोड से कितना रखा है। मेरी आप सबसे यही विनती है कि वीडियो ज़्यादा शेयर करें और इसको ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा कमेंट करें और सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके लिए ऐसी वीडियो में लाता रहूँगा। तो दोस्तों आप लोगों के लिए एक यूट्यूब पर कितना रिस्क ले रहे हैं देखिए, और वहाँ से रोड भी टोटी गए थे इन्हें। देखिए गाइस सारी रोड का क्या नाश कर दिया इसने। गाँव वालों की सड़क है, हमारे की सड़क, और ये इस गधे के आते हुए ऐसे टूट गई। देखिए जल्दी जल्दी यहाँ मशीन भेजा जाए और यहाँ काम शुरू किया जाए, क्योंकि यहाँ पहाड़ी क्षेत्र है और पहाड़ी क्षेत्र में ऐसा होता है। यहाँ के लिए गैस का प्रदमन किया जाए प्रोजेक्ट से, मेरी आपसे निवेदन है। तो जैसे कि आपको मैंने बोला था कि मैं आ गया हूँ यहाँ पे, आपको गधे दिखाना कैसा आ करके दिखाता है। आपको गधे आधा मेरे साथ बनिए। ये देखिए अभी तो कम हो गया गधेरा और इसने ऐसे हाल कर दिया रोड का। ये देखिए दोस्तों अब यहाँ से गाड़ी भी कैसे जाएगी आगे, कल तो गाड़ी यहाँ से नहीं जा पाएगी दोस्तों। ये देखिए यहाँ का, ये देखिए दोस्तों यहाँ से नज़ारा देखिए कैसा हो गया। रोड देखो आप, रोड की हालत देखो। इधर भी आ रहा हूँ देखने के लिए गधेरा। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बोला 4-5 घंटे लगाता है बारिश की वजह से। वहाँ देखिए वहाँ फील्ड है, वहाँ भैंस और क्या कहते हैं गोरू भैंस वहाँ जो है चरते हैं। और वहाँ देखिए क्या कहते हैं पूरा पानी भर गया है वहाँ, और वहाँ बच्चे बाहर के देखिए। हाँ देखिए तो देखिए बहुत ही भयानक बारिश हुई आज, और हमारा गदरा भी आ गया। ये देखिए पूरे वहाँ खेतों में सारा पानी भर गया। ये देखिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप ये वीडियो ज़्यादा शेयर करेंगे। मिलते हैं आपको और आगे, बने रहे मेरे साथ।